ಶ್ರೀ ಗುರು ಬಸವ ಬಸವ ಲಿಂಗಾಯ ನಮಃ ಜಗಜ್ಯೋತಿ ವಿಶ್ವದ ಮೊಟ್ಟ ಮೊದಲನೇ ಅನುಭವ ಮಂಟಪ ಸ್ಥಾಪನೆ ಮಾಡುವುದರ ಮೂಲಕ ಸಮಾನತೆಗಾಗಿ ಸಕಲ ಜೀವಾತ್ಮರಿಗೆ ಲೇಸನ್ನೆ ಬಯಸುವ ಸಲುವಾಗಿ ಲಿಂಗ ಆಯತ ಧರ್ಮ ಲಿಂಗ ಧರ್ಮ ಸ್ಥಾಪಕರು ಸ್ಥಾಪಕ ಆಗಿರ್ತಕ್ಕಂತಹ ಮಹಾತ್ಮ ಪಾಪ್ ಬಸವಣ್ಣನವರನ್ನ ಬಸವಣ್ಣ ವಿಶ್ವ ಅಕ್ಕ ಮಹಾದೇವಿರವರನ್ನ ಸಕಲ ಶಿವ ಶರಣರನ್ನ ಹೃದಯ ಮಂದಿರದಲ್ಲಿ ನೆನೆಯುತ್ತ ನನ್ನ ಹೆಸರು ಅಲ್ಲಮ್ಮ ಪ್ರಭು ಅಲ್ಲ ಪಾಪು ನಮ್ಮ ಬಾಬಾ ನಮ್ಮ ಪಾಪ ನಾವು ಇಬ್ಬರು ಕೂಡಿ ಒಂದು ಒಂದು ಬಸವಣ್ಣನವರ ವಚನ ಹೇಳುತ್ತೇವೆ ಒಲೆ ಹೊತ್ತಿ ಉರಿದರೆ ನಿಲ್ಲಬಹುದಲ್ಲದೆ ಧರೆ ಹತ್ತಿ ಉರಿದರೆ ಧರೆ ಹತ್ತಿ ಉರಿದರೆ ಅನೋ ಮಾತ ನಿಲ್ಲಬಾರದು ಏರಿ ನೀರುಂಬಡೆ ಅಲ್ಲಡು ಏರಿ ಏರಿ ನೀರುಂಬಡೆ ಬೇಲಿ ಕೈಯ ಮೇಯುವಡೆ ನಾನಕೈಯ ಅಲ್ಲು ಬಾಡ ನಾರಿ ತನ್ನ ಮನೆಯಲ್ಲಿಯೇ

संगम देवा, देवा। महात्मा बसवन्नाथ जी का इस वचन का भावर्थ क्या होता है एक घर के अंदर जो घर चलाने वाले मुखंड रहते हैं और एक गांव के अंदर गांव को सरपंच रहता है एक तालुका एम एल ए रहता है एक डिस्ट्रिक्ट का एमपी रहता है और पूरा देश का एक प्रधानमंत्री रहता है अलग अलग जो समाज का भलाई के वास्ते जो पब्लिक उनको चुनकर भेज देते हैं उन लोगों ने अगर समाज के साथ कुछ गद्दारी किया जाए तो उस समाज बर्बाद हो जाता है उस देश बर्बाद हो जाता है घर के अंदर का भी सब घर के लोग एक जुट होकर नहीं रहा वो घर भी खराब होता है तो इसलिए बारहवीं शताब्दी में भी महात्मा बसवणा जी प्रधानमंत्री थे ना विजय राजे के जमाने में उस वक़्त लिखा हुआ वचन होता है जो भी शरणों ने वचन लिखा है उन्होंने इस शरीर ही एक भगवान का मंदिर है इस शरीर को छोड़कर भगवान नहीं है भगवान को छोड़कर शरीर नहीं है तो ये सच्चाई भारत देश के लोग जब तक आचरण में नहीं लाएंगे तो ये झूठ बोलने वाले लोग चोरी करने वाले लोग ये जो बुरे काम करने वालों का ये खराब विचार बंद नहीं हो सकता अगर बंद करना है तो दुनिया का फर्स्ट पार्लियामेंट स्थापक अनुभव मंडप दुनिया का फर्स्ट प्रजा प्रभुत्व का केंद्र अनुभव मंडप बसवा कल्याण के बारहवीं शताब्दी में के जो सेवन हंड्रेड सेवेंटी वन लैख नाइन्टी सिक्स थाउजेंड शरणों का लिखा हुआ वचन का किताब हर इंसान पढ़ना चाहिए छोटा छोटा वचन है जितने गलती करते हैं हम लोग न समझ कर एक एक गलती का एक एक विचार को वचन लिखा हुआ है शरणों ने तो इसके अंदर 2,500 वचन है और एक सौ से ज़्यादा शरणों का वचन है उनका इतिहास है उन्हों क्या काम करते थे कहाँ से आए ये सब है तो मैं और मेरा छोटा बच्चा ये अल्लाह प्रभु ये करूँगा हाँ इस बसवर्णा जी का वचन के विचार के साथ समाप्त करते हुए आप सबको अच्छा लगा सच्चा लगा तो आज से ही हम एक अच्छा इंसान बनने का कोशिश करेंगे और दूसरों को भी एक अच्छा रास्ता बताएंगे इतना मैं कहते कहतेगा आप सबको एक विनंती करता हूँ लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और भारत देश के अंदर रहने वाले जितने भी राजकारणी लोग हो या धर्म के प्रचारक लोग हो बसवा कल्याण के शरणों का वचन सूरज और चांद रहने तक अमर रहेगा तो इन छोटा अल्लम्ब प्रभु की मेरा साथ में रहते हुए आप सबको मैं और एक बार पूरे मेरे भारतवासियों को सर झुकाकर बसवा कल्याण कर्नाटक का अनुभव मंडप की जमीन से शरण करते हैं